आप जानते हैं राजस्थान के माउंट आबू में एशिया की सबसे बड़ी सौर भट्टी को बनाया गया है। ये कोई आम भट्टी नहीं, ये सिर्फ सूरज की रोशनी से चलती है। और हैरानी की बात यह है कि ये 3000 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा टेम्परेचर पैदा कर देती है। इसके मदद से धातुओं और कांच को पिघलाया जाता है, वो भी बिना कोयले गैस और बिना बिजली के। इस टेक्नोलॉजी की सबसे खास बात यह है कि न कोई प्रदूषण करती है, न कोई कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करती है, और यह बस सौर ऊर्जा से औद्योगिक काम पूरा करती है। बल्कि ये भारत के लिए ही नहीं, ये पूरा दुनिया के लिए एक मिसाल है।